दुनिया के सबसे जानलेवा फंदे जो वियतनाम वॉर में इस्तेमाल किए गए थे, और लास्ट वाला सबसे दर्दनाक है। सबसे पहले इसमें 2 बोर्ड्स पर ये लंबी कीलें लगाकर जमीन में कुछ ऐसे रखकर ऊपर से ढक दिया जाता था, और फिर जैसे ही इसमें किसी सोल्जर का पैर पड़ता था तो ये कीलें सीधा अंदर। नेक्स्ट, इसमें 2 ग्रेनेड्स की सेफ्टी पिंस निकालकर खाली कैंस के अंदर ग्रेनेड्स को रखकर आपस में एक पतली रस्सी से जोड़ दिया जाता था। फिर जैसे ही किसी सोल्जर के पैर से ये रस्सी खिंची तो पूरा ग्रुप खत्म। नेक्स्ट, सबसे दर्दनाक पंजी स्टिक्स। इसमें लंबी कीलें एक लकड़ी के बॉक्स में लगाकर उसे उल्टा करके जमीन में गाड़ कर ढक दिया जाता था। फिर जैसे ही कोई अमेरिकन सोल्जर इसमें गिरता तो वो लंबी कीलें सिर्फ पैर में ही नहीं बल्कि और दूसरी जगह भी घुसकर एक दर्दनाक मौत का एहसास करवाती थी।